hand that wrought the cradle rules the world. What is research but a blind date with knowledge? This was asked in 2021 essay paper in UPSC. So make sure, try to attempt it as a practice question. और ये PDF आपको Menti IAS के Telegram channel से मिल सकता है. आइए स्टार्ट करते हैं आज 18th जुलाई की एनालिसिस. पहली न्यूज है जनरल स्टडीज टू पॉलिटी के परस्पेक्टिव से कि दैट दिल्ली डिस्प्यूट सुप्रीम कोर्ट में सेंड द केस टू कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच. तो अभी हुआ ये है कि जो सुप्रीम कोर्ट है वो कंसिडर कर रहा है कि हम रेफरिंग करें जो दिल्ली का केस का पटिशन चल रहा था अगेंस्ट द सेंट्रल ऑर्डिनेंस टू अ कॉन्स्टिट्यूशनल बेंच फॉर अ डिसिसिव रूलिंग. और ऑर्डिनेंस में क्या था, बिकॉज ऑर्डिनेंस ग्रांट कर रहा था अथॉरिटी over civil services in Delhi to the lieutenant governor which was causing a power struggle with the Delhi government. अब इसी केस को लेके constitution bench को ये refer किया जा रहा है. Next है general studies. आप 3 के economy के perspective से भी ये important है and even this is a current affair that Niti Aayog report says 13.5 crore people lifted out of multidimensional poverty. So ये Niti Aayog की जो report है that is the national multidimensional poverty index which has been released. And it is saying that India has experienced a significant decline in multidimensional poverty with a reduction of 9.89 percentage points from 2015 to 2019. And more than 135 million people have emerged from multidimensional poverty. Ab multidimensional poverty kaise measure ki jati hai? By acute deprivation in health, in education and standard of living. Even rural areas have also, that's what report is saying, that the rural areas have also seen ki fastest decline mila hai poverty mein, particularly kaun se states mein, Bihar mein, UP mein, Madhya Pradesh mein, Odisha mein and Rajasthan mein. And jo Delhi, Kerala, Goa and Tamil Nadu, they have the lowest number of people facing multidimensional poverty. Ab hum chalte hain next news pe, that is a common civil code spelling equality for every Indian. So, abhi 22nd Law Commission of India has initiated a debate for proposal for UCC. Or you all know that which has sparked a controversy before also. Kyun abhi kya hai ki jo personal laws hai currently India mein, they are based on religion and have a patriarchal structure that favors men over women. Aur yehi jo argument hai, hame ki hame maintain karne chahiye apne existing laws, ye hamare customs pe इंडिया की डाइवर्सिटी को लेके अभी तक इसी पे ही बेस्ड है. लेकिन ये इतना वैलिड नहीं है जब हम इक्वालिटी की बात करते हैं, लिबर्टी की बात करते हैं और डिग्निटी की बात करते हैं. इसीलिए जो यूनिवर्सल सिविल कोड है इट विल इनकम्पासेस ऑल द इंडियंस रिगार्डलेस ऑफ फेथ, रिगार्डलेस ऑफ जेंडर, रिगार्डलेस ऑफ सेक्सुअल ओरिएंटेशन एंड इट विल एम्पावर द मार्जिनलाइज्ड ग्रुप सच एज एलजीबीटी कम्युनिटी ऑल्सो. सो देयर आर आर्ग्यूमेंट्स बीइंग गिवन that why it should be there. Now I on immigrity flows, you all know that India and United Arab Emirates have signed a system that is to have a framework for using their local currencies. Ab iska aim kya hai isko karne ka, taki hum promote kare bilateral trade aur saath hi mein hum reduce kare third party currency jaise ki US dollar for settling transaction. अब ये एग्रीमेंट क्या अलाउ करेगा कि जो करंट अकाउंट पेमेंट्स है एंड इवन जो कैपिटल अकाउंट ट्रांजैक्शंस है, या तो वो रुपी में सेटल हो या फिर वो धीरम में सेटल हो, जिससे हमारा ईज ऑफ डूइंग बिजनेस भी इंक्रीज हो और इंडिया और यूएई की ट्रेड भी इंक्रीज हो. नेक्स्ट जनरल स्टडीज टू पॉलिटी के परस्पेक्टिव से दैट अ बिल दैट फेंसेस इन द राइट ऑफ इंफॉर्मेशन. सो जो प्रपोज्ड डिजिटल पर्सनल डेटा प्रोटेक्शन बिल है उसके दो प्रोविजन है. एक तो ये कि इट कुड वीकन द सिटीजन्स राइट टू इंफॉर्मेशन एंड सेकेंड वॉट इज आरटीआई, इट इज अ ट्रांसपेरेंसी लॉ दैट एम्पावर सिटीजन एंड रिकॉग्नाइजेज अ रोल इन होल्डिंग गवर्नमेंट अकाउंटेबल. दिस इज वॉट आरटीआई डज ना. एम तो आरटीआई का यही था लेके आने का कि हम गवर्नमेंट को अकाउंटेबल बना पाए. अब जो प्रोविजन है प्रपोज बिल की वो अलाउ कर रही है डिनाइल ऑफ इंफॉर्मेशन बाय लिंकिंग टू पर्सनल इंफॉर्मेशन, जिससे आगे जाके आरटीआई में ही पोटेंशियली जस्ट मेकिंग इट इट अ इनइफेक्टिव टूल. तो वो मेजर रिग्रेशन भी है हमारी डेमोक्रेसी के लिए बिकॉज इट इज जस्ट वीकनिंग द राइट ऑफ सिटीजन टू राइट टू इंफॉर्मेशन. नेक्स्ट जनरल स्टडीज थ्री एनवायरमेंट के परस्पेक्टिव से दैट नाउ चीतास, वी ऑल नो दैट डे बाय डे एवरी
टाइम इन न्यूज यू आर हेयरिंग कि कोई ना कोई चीता की डेथ हो रही है, तो एंड इट इज नाउ इज एक्चुअली रेजिंग अ कंसर्न फॉर देयर वेलबींग. सो नाउ इट इज जस्ट देयर कंसर्न इज देयर फॉर देयर वेलबींग. तो पहले तो हम ये देखते हैं कि हमने जो प्रोजेक्ट चीता इंट्रोड्यूस किया था उसका एम क्या था, कि हम रीलोकेट करें चीतास को इंडिया में और एक एस्टेब्लिश करें अब सेल्फ सस्टेनिंग पॉपुलेशन चीतास की, अराउंड 35 चीतास की इन नेचुरल इन्वायरमेंट. लेकिन अब मेडिकल रिव्यू की क्यों जरूरत पड़ रही है, बिकॉज अभी जो लास्ट रिसेंटली सूर्या जो चीता का एक चीता जो था उसकी डेथ हो गई है. एंड कैसे, बिकॉज ही हैड अ बाउंड, ही हैड अ बाउंड ऑन हिज नेक. अब ये रिव्यू में क्या हो रहा है कि आप कॉलर्स को रिमूव करो, टिश्यू सैंपल लो, आप चेक करो पैरासाइट्स की और पोटेंशियल क्या कॉजेस हो सकते हैं उनको इन्वेस्टिगेट करो, ताकि हम एक हेल्थ इंश्योर कर पाए जो कि अभी सर्वाइविंग एनिमल्स है. और वैसे तो चीतास आर नॉट अनकॉमन. क्रिटिक्स हैव हाईलाइटेड कि दे हैव लिमिटेड स्पेस, दे हैव प्रे अवेलेबिलिटी एंड इवन दैट अफेक्ट देयर अडेप्टेशन ऑल्सो. तो इसलिए जो डिक्लाइन है ये इस तरह से इफेक्ट हो रहा है चीता की पॉपुलेशन में. नेक्स्ट जनरल स्टडीज टू इंटरनेशनल रिलेशन से कि वॉट हैज हैपेंड इज दैट दैट क्रेमलिन has announced its withdrawal from a major grain export agreement with Ukraine with the implementation of the PAT. Ab agreement ka aim kya tha, address karna food shortages in vulnerable country. This was the aim of the agreement. Next hai general studies 3 economy ke perspective se, that rising टोमेटो प्राइजेस, यू ऑल नो इट हैज बिकम अ कंसर्न, और उसी से काफी हाउस होल्ड बजट्स भी हैव इम्पैक्टेड एंड आगे ये और अभी कमोडिटी प्राइजेस को भी इफेक्ट कर रहा है. और ये हमने देखा था क्या रीजन है इसका, बिकॉज ऑफ द क्रॉप डैमेज विच हैज बीन कॉज्ड बाय वेदर एंड पेस्ट अटैक इन मेजर प्रोडक्शन एरियाज में, जो कि इस कारण प्राइजेस इंक्रीज देखने को मिल रहे हैं. नेक्स्ट जनरल स्टडीज 3 वेब स्पेस टेलीस्कोप रीडिस्कवर स्टार फॉर्मिंग रीजन. तो जो नासा का जेम्स वेब स्पेस टेलीस्कोप है उसने कैप्चर करी है एक पिक्चर ऑफ रोहो ऑपर्ची क्लाउड कम्प्लेक्स की, विच इज अ न्यू रीजन वेयर न्यू स्टार्स आर फॉर्मिंग एंड इट इज क्लोज टू अर्थ. तो जो इमेज है इट इज जस्ट शोइंग दैट अ बिग क्लाउड ऑफ गैस एंड अ डस्ट कॉल्ड नेबुला, जिसको हम बोलते हैं जहां पे स्टार्स बॉर्न होते हैं, इट्स लोकेशन इज इन मिल्की वे अबाउट 390 light years away. So this was a decent news which has come in. Gender studies we science se jo quiz aaya hai ki objects farther apart than the Hubble radius said to be moving faster than its speed of light. Estimated escape velocity from the surface of a neutron star is 360 million kilometer per hour. Star or star remnants traveling much faster than the galactic average hypervelocity star currently approaching the Milky Way at 1.08 million kilometer per hour is the Andromeda galaxy. And unit in geology to measure rate at which the Earth's surface is sinking is the Burnoff unit. Now we'll start with the Indian Express ki aaj kya articles hai. Mostly Hindu on Indian Express ke articles jo same rehte hai, we have already covered in Hindu. But jo thode different aur aaye hai wo ye hai. BIMSTEC grouping, what the word means. Kyunki abhi S. J. Shankar, our affairs minister, external affairs minister has participated in the BIMSTEC foreign minister meeting which was held in Bangkok on Monday. And establishment, what is a BIMSTEC? A regional organization jo 1997 mein aapki with Bangkok declaration ke saath hui thi. Initially to isko BIMSTEC bolte the, jisme Bangladesh, India, Sri Lanka, Thailand, economic cooperation. But ab isko BIMSTEC bolte hai, jisme 7 members hai. Jisme aapka end of 1997 mein Myanmar ne join kiya tha. And Bhutan ne, Nepal ne 2004 mein. नेक्स्ट है जनरल स्टडीज टू पॉलिटी के परस्पेक्टिव से, दैट न्यू नॉर्म्स फॉर सीनियर एडवोकेट, व्हाट चेंजेस आर देयर. तो सुप्रीम कोर्ट ने कुछ फ्रेश गाइडलाइंस निकाली है डेजिग्नेशन ऑफ सीनियर एडवोकेट को लेकर, क्योंकि 2018 में जब ये गाइडलाइंस आई थी तो उसके बाद काफी मॉडिफिकेशंस की डिमांड रखी गई थी सुप्रीम कोर्ट के सामने. अब क्या गाइडलाइंस थी, एक तो पहले प्ली ये है कि जो इंडिया की फर्स्ट वेमेन सीनियर एडवोकेट ने ये सॉर्ट किया था कि ग्रेटर ट्रांसपेरेंसी होनी चाहिए डेजिग्नेशन प्रोसेस में. कैसे, अब जो गाइडलाइंस में ये था, डिस्करेज कर रही थी गाइडलाइंस सिस्टम ऑफ वोटिंग by secret ballot, except in cases जहाँ पे unavoidable है तो आपको करनी ही पड़ेगी. And अब ये है कि ये guidelines क्यों change करी गई है, क्योंकि February इस साल जो center ने file करी application की changes आने चाहिए. Center ने point out ये करा है कि point based system होना चाहिए जो award करे 40% weightage, publications, personality और आगे जो interview के through जो आते हैं उस तरह से, which is team dignity of the honor. तो इसी से हमारे लिए जो important exam takeaway ये है, indirectly I can say कि
यूपीएससी में जो 2022 में क्वेश्चन आया था कि गवर्नमेंट लॉ ऑफिसर्स एंड लीगल फर्म्स आर रिकॉग्नाइज्ड एज एडवोकेट बट कॉर्पोरेट लॉयर एंड पेटेंट अटॉर्नीज आर एक्सक्लूडेड फ्रॉम रिकॉग्निशन एज एडवोकेट. बार काउंसिल हैव द पावर टू ले डाउन द रूल्स रिलेटिंग टू लीगल एजुकेशन एंड रिकॉग्निशन ऑफ लॉ कॉलेज. सो दिस वॉज आस्क्ड फ्रॉम योर पॉलिटी क्वेश्चन इन 2022. इसका आंसर आप हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं. सो दिस वॉज टूडेज एनालिसिस. इफ यू लाइक प्लीज लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब टू मेंटी अकेडमी फॉर फ्यूचर एनालिसिस. And stay tuned for future updates from Menti Academy. Thank you. Have a nice day.